leads to question number 33 of exercise 13A, that is trigonometric identities. Question number 33 is middle bracket 1 upon sec square theta minus cos square theta plus 1 upon cosec square theta minus sine square theta, bracket closed, into sine square theta cos square theta की value हमें किस 1 minus sine square theta cos square theta upon 2 plus sine square theta cos square theta के equal proved करनी है. तो कैसे करेंगे? देखिए हम left hand side ले लेते हैं. Left hand side में दे रखा है 1 upon sec square theta minus cos square theta plus 1 upon cosec square theta sin minus sin square theta, bracket closed, sin square theta into cos square theta. ये दे रखा है. तो हमें पता है sec theta होता है 1 upon cos theta और cosec theta होता है 1 upon sin theta. तो इसमें हम चेंज कर लेंगे. अब यहाँ पे हम चेंज करें तो ये आ गया 1 upon cos square theta, क्योंकि स्क्वायर था, माइनस cos square theta प्लस 1 upon, ये 1 upon sin square theta हो गया, sin square theta माइनस sin square theta, ब्रैकेट क्लोज्ड, sin square theta into cos square theta, राइट. ये आ गया 1 upon, LCM लिया तो ये आया cos square theta, 1 minus cos 4 theta लिख सकते हैं, plus इसी तरीके से 1 upon sin square theta हमारा common आया, तो इसकी जगह क्या लिख सकते हैं, 1 minus sin 4 theta लिख सकते हैं, bracket closed, sin square theta cos square theta, right. आगे कैसे करेंगे? अब ये cos square theta ऊपर चला गया और ये sin square theta ऊपर चला गया, right. तो ये आ गया cos square theta upon 1 minus cos 4 theta plus sin square theta upon 1 minus sin 4 theta, bracket closed, sin square theta into cos square theta, right. ये आ गया. अब क्या कर सकते हैं इसको, अब देखिए 1 का square minus cos square theta का whole square, अगर इसको खोलूंगी तो cos की power 4 ही आ जाएगी, ये लिख दिया मैंने, और cos square theta as it is, right, plus इसी तरीके से sin square theta as it is, और यहाँ पे क्या किया, 1 का square minus sin square theta का whole square, right, तो ये क्या आ गया, into sin square theta cos square theta, right, as it is आ गया. अब क्या करेंगे, a square minus b square का formula बन रहा है, तो हमने क्या किया, cos square theta upon a plus b, a यहाँ 1 है और b क्या है, cos square theta, और a minus b cos square theta, right, इसी तरीके से यहाँ पे आ जाएगा sin square theta, a plus b और a minus b, क्योंकि a square minus b square का formula लग रहा है, तो a plus यहाँ पे a 1 है और b sin square theta है, 1 minus sin square theta, bracket close, sin square theta cos square theta, right. अब हमें पता था, एक identity थी हमारी, sin square theta plus cos square theta equals to 1, तो हम क्या करेंगे, ये इधर गया तो 1 minus cos square theta को sin square theta मान लेंगे, तो ये आ गया हमारा cos square theta upon 1 minus cos square theta को मैंने sin square theta मान लिया, तो ये आ गया sin square theta into 1 plus cos square theta, इसी तरीके से 1 minus sin square theta को हमने मान लिया cos square theta, तो ये आ गया cos square theta into 1 plus sin square theta, bracket closed, sin square theta into cos square theta, right. अब आगे देखिए आगे कैसे होगा, LCM लिया जाएगा, LCM में कौन कौन सी values आएंगी, ये दोनों और ये दोनों,
क्योंकि कुछ भी कॉमन नहीं है, इनटू कॉस स्क्वायर थीटा 1 प्लस साइन स्क्वायर थीटा एंड 1 प्लस कॉस स्क्वायर थीटा। अब किसकी मल्टीप्लाई किसके साथ होगी, देखिए इसके इस नीचे ये दोनों है तो इन दोनों को छोड़ के जो दो वैल्यूज बची है उसकी मल्टीप्लीकेशन इसमें हो जाएगी। तो ये कॉस स्क्वायर थीटा इंटू कॉस स्क्वायर थीटा इज कॉस 4 थीटा 1 प्लस साइन स्क्वायर थीटा एज इट इज, ये लिख दिया राइट। इसी तरीके से साइन स्क्वायर थीटा इंटू साइन स्क्वायर थीटा इज साइन 4 थीटा और 1 प्लस कॉस स्क्वायर थीटा एज इट इज। तो ये ब्रैकेट क्लोज हो गया और बाहर आ गया साइन स्क्वायर थीटा इंटू कॉस स्क्वायर थीटा राइट। आगे देखिए इसको ओपन कर लेंगे तो ये क्या आया, यहाँ पे आप चाहें तो ये दोनों कैंसिल कर सकते हैं क्योंकि ये न्यूमरेटर में और ये डिनोमिनेटर में और ये सब मल्टीप्लीकेशन में आपस में, ठीक है। अब ब्रैकेट ओपन कर रही हूँ तो क्या आया cos 4 थीटा इंटू 1 दैट इज cos 4 थीटा प्लस cos 4 थीटा इंटू साइन स्क्वायर थीटा दैट इज cos 4 थीटा इंटू साइन स्क्वायर थीटा। इसी तरीके से cos 4 sin 4 थीटा इंटू 1 इज sin 4 थीटा प्लस sin 4 थीटा cos स्क्वायर थीटा राइट अपॉन, नीचे का ब्रैकेट भी ओपन कर लेते हैं, 1 की मल्टीप्लीकेशन 1 प्लस cos स्क्वायर थीटा में, इसकी मल्टीप्लीकेशन इस पूरे ब्रैकेट में और sin स्क्वायर थीटा की मल्टीप्लीकेशन 1 प्लस cos स्क्वायर थीटा में राइट। अब क्या लिखेंगे ऊपर, ये आ गया cos 4 थीटा प्लस sin 4 थीटा। अब इन दोनों में से ऐसी कौन सी चीज कॉमन निकल रही है, देखिए यहाँ पे साइन के दो है यहाँ पे चार है तो दो कॉमन निकल गए, इसी तरीके से कॉस के चार है तो कॉस के दो है तो दो कॉस के दो कॉमन निकल गए, तो साइन 2 थीटा कॉस 2 थीटा कॉमन निकला तो अंदर क्या बचा, यहाँ पे दो दो निकल गए तो ये कॉस स्क्वायर थीटा बचा, यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा बचा, यहाँ प्लस था तो प्लस लिख दिया है राइट। अब इसकी वैल्यू 1 होती है हमें पता है राइट, अपॉन ये ओपन कर लिया 1 प्लस कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा राइट। अब देखिए आगे कैसे करेंगे, अब इसकी वैल्यू 1 हो गई और इसको क्या लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर, इसे लिख सकते हैं इसी तरीके से साइन स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर प्लस साइन थीटा कॉस साइन स्क्वायर थीटा इंटू कॉस स्क्वायर थीटा एज इट इज, क्योंकि 1 में मल्टीप्लाई करके यही आएगा, अपॉन 1 ये वाला प्लस इसकी जगह भी हमने 1 लिख दिया प्लस साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा। अब देखिए ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस ए बी है लेकिन होना चाहिए 2ab, अगर मैं यहाँ पे प्लस साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा और माइनस साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा कर देती हूँ तो कोई प्रॉब्लम, तब भी आंसर यही इतना ही आएगा, ये आपस में कट जाएंगे। तो मैंने एक बार प्लस कर दिया एक बार माइनस कर दिया, क्यों किया है, जिससे कि ये हमारा फॉर्मूला बन जाए। तो कैसे बनेगा फॉर्मूला, देखिए कॉस स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर प्लस साइन स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर प्लस 2 प्लस के हैं तो 2 साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा माइनस साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा एज इट इज आ गया अपॉन 2 प्लस ये 2 हो गया प्लस साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा राइट। अब देखिए ये किसका फॉर्मूला बन गया, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab। तो ए क्या था हमें पता है, ए है कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर हो गया और माइनस साइन स्क्वायर थीटा, ये वाली वैल्यू एज इट इज कॉस स्क्वायर थीटा राइट। यहां मैंने क्या किया है, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab की जगह हमने क्या लिख दिया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यहाँ पे ए है कॉस स्क्वायर थीटा और बी है साइन स्क्वायर थीटा अपॉन 2 प्लस साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा राइट। ये आ गया, अब इसकी वैल्यू हमें पता है 1 होती है तो 1 का स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा
अपॉन 2 प्लस साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा, तो ये कितना आ गया 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा अपॉन 2 प्लस साइन स्क्वायर थीटा कॉस स्क्वायर थीटा, यही प्रूव करना था। तो हेंस लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल्स टू राइट हैंड साइड आंसर। Thank you. If you understand the step-by-step solution of this video, please subscribe my channel on maths and share it with your friends. Thank you.